पता नहीं यार क्या होगा, आज मेरे एग्जाम का रिजल्ट आने वाला है। हाय, कैसे हो सर? मैं आई कम इन? कैसे है सर? बहुत दिन बाद आपसे मिला। सर मेरा रिजल्ट बहुत ही खराब आया और अब मैं तुम्हें पढ़ा नहीं सकता। इस बार तुम तीसरी बार फेल किए हो स्कूल में। अब तुम अपने लिए कोई और टीचर ढूंढो। सर प्लीज गेट आउट माय क्लास। तीन एग्जाम में फेल हुआ, अब आगे इन सर ने भी कह दिया नहीं पढ़ा सकते। पता नहीं क्या होगा, पढ़ाई होना मुश्किल है मुझसे। तो आखिर तुम्हें हुआ क्या है? पता नहीं है मेरा आगे क्या होगा। मेरा तो 3 बार एग्जाम दिया, 3 बार ही एग्जाम में फेल हो गया। अब तो इन सर ने भी कह दिया नहीं पढ़ा सकते। अरे शायद तुम्हारा पढ़ाई में एकदम मन ही नहीं लगता। रुको, मेरे पास तुम्हारे लिए एक चीज़ है, ये लो। ये क्या है यार? इसे फिजिक्स स्पिनर कहते हैं। अबे वो तू पक्का मत यार, वैसे भी मेरा दिमाग खराब है। पकड़। अरे यार लेके तो देखो, अगर अच्छा मार्क्स है तो मुझे बोलो। इसे घुमाने से अच्छा मार्क्स आएगा? हाँ, अब तुम्हारे पढ़ाई में कंसंट्रेशन भी बढ़ेगा। डेली हाँ, ट्राई करके देखूंगा। तो नहीं, अभी सुभाषिश को हो क्या गया है, कह देता है इस खिलौने को घुमाने से अच्छा मार्क्स आएगा। चलो घुमा के ही देखते हैं। सर कैसे है? अभी तो तुम चाय दुकान में काम कर रहे होगे ना? सर आज मेरे एग्जाम का रिजल्ट था, ग्रेजुएशन का। मैं बहुत अच्छी तरह से पास किया हूँ सर। चलता हूँ। भाई तेरा बहुत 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 शुक्रिया। पता नहीं मेरा क्या होता, मैं तो पूरा मतलब सब कुछ मैंने आशा ही छोड़ दिया था कि कभी मुझसे पढ़ाई होगा। सर तूने मुझे आज ये चीज़ दिया, इसीलिए यार मुझसे पढ़ाई हुआ। बहुत बहुत शुक्रिया तेरा। आज मेरे ग्रेजुएशन का रिजल्ट था और मैं बहुत बढ़िया मतलब बहुत बढ़िया रिजल्ट लाया हूँ। तेरा बहुत बहुत शुक्रिया यार। मैंने कहा था ना। चलता हूँ। हाँ बाय। दोस्तों, ये सचमुच एक बहुत ही बढ़िया खिलौना है, फिजेट स्पिनर। मेरे दोस्त सुभाषिश ने मुझे ये दिया था, जिसे घुमा के आज मेरे इतने अच्छे रिजल्ट आए। आप भी इसे घुमा के देखो, अच्छा लगेगा। चलो, अगर हमारा मूवी अगर आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल पे जो दाईं तरफ जो लाइक का बटन रहता है उसे दबाना, और बाईं तरफ जो सब्सक्राइब का बटन रहता है उसे भी दबाना। तब तक के लिए दोस्तों चलता हूँ।